अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मटन कोरमा की रेसिपी, जो बहुत ही यूनिक और डिलीशियस रेसिपी है। अक्सर कोरमा बनाने में हमारा बहुत सा टाइम कंज्यूम होता है। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से मटन कोरमा बनाना बताऊंगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने यहाँ पर 400 ग्राम मटन लिया है विद बोन, जिसको मैंने बहुत अच्छी तरीके से वॉश करके और इसे हमने एक बाउल में रख लिया है। 1 टेबल स्पून लिया है दही, यहाँ पर 1 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, हाफ़ टी स्पून लिया है नमक और हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पर लिया है रेड चिली पाउडर। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ हम मटन को बहुत अच्छी तरीके से मैरिनेट कर देंगे। इसमें मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला और अब मैंने इसमें डाल दिया है ये नमक और मिर्च, और फिर मैंने लास्ट में डाल दिया है इसमें ये दही। अब इसे हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करके इसे अब हम मैरिनेट होने के लिए तकरीबन 1 से 2 घंटे के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसे मिनिमम 1 आवर के लिए ज़रूर इसे मैरिनेट होने के लिए फ्रीज़ में रख दें। इसको मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। अब इसे हम फ्रीज़ में रख देंगे। और आगे मैंने यहाँ पर लिया है मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ की प्याज दी थी, जिसको मैंने लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लिया है। और इसे मैंने अभी ग्राइंड नहीं किया है, इसे जब हम कोरमे में डालने चलेंगे तब इसे हम रफली ग्राइंड कर लेंगे, क्योंकि अगर हम अभी इसको ग्राइंड करके रख लेंगे तो हमारा कोरमा एकदम काला हो जाएगा। 1 कप लिया है मैंने यहाँ पर दही, जिसमें मैंने 10 बादाम को छील के उसके साथ मैंने बहुत अच्छी तरीके से ग्राइंड करके इसका एकदम हमने फाइन पेस्ट बना लिया है। 6 मैंने ली है काली मिर्च, 7 से 8 ली है छोटी इलायची। छोटी इलायची कोरमे में एक ज़्यादा डलती है, इसलिए आपको इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही रखनी पड़ेगी। 2 ली है मैंने लौंग, 3 लिया है तेज़पत्ता और 1 लिया है मैंने दालचीनी का टुकड़ा लगभग 1/2 इंच का। 2 टीस्पून लिया है मैंने धनिया पाउडर और 2 टीस्पून लिया है मैंने यहाँ पर कश्मीरी रेड चिली पाउडर, जो तीखा कम होता है। 1/2 टीस्पून लिया है नमक। नमक मैंने 1/2 टीस्पून पहले भी मैरिनेशन में यूज़ किया था, इसलिए यहाँ पर आप इसे कम ही यूज़ करें। मैंने 1 टीस्पून लिया है मैंने यहाँ पर गरम मसाला पाउडर। अगर आपके पास मटन कोरमा मसाला पाउडर है तो आप उसे ही यूज़ करें। मेरे पास इस टाइम यही अवेलेबल था, तो इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। 1 टेबल स्पून लिया है मैंने यहाँ पर कोकोनट पाउडर, और लिया है मैंने ये केवड़ा एसेंस, जो कोरमे में बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट्स है। और थोड़े से लिए हैं हमने बादाम, जिसको मैंने छील के और इसे बीच से 2 कर लिया था। इसे मैं गार्निशिंग में यूज़ करूँगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुकर में 5 टेबल स्पून ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, और उसमें मैंने ये खड़े मसालों को डाल के आपने कुछ सेकंड के लिए इसे सॉटे करना है। कोरमे में ऑयल थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है, इसलिए आपको ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी पड़ेगी। अब मैं यहाँ पर इसमें ये मैरिनेटेड मटन को ऐड कर दूँगी और इसे बहुत अच्छी तरीके से स्टिर करते हुए हमें 1 से 1.5 मिनट के लिए इसे हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आपने इसको चलाते हुए इसे 1 से 1.5 मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। 1.5 मिनट हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी ये पाउडर मसाले, और फिर इसमें मैं डालूँगी ये कोकोनट पाउडर, और इसे अब हम बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। और फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, और इसे हम 1 विसल लगाकर 5 मिनट तक लो फ्लेम पे पका लेंगे, ताकि हमारा गोश्त आधा टेंडर हो जाए, यानी कि हाफ़ गल जाए। आधा गल जाएगा, उसके बाद हम इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। ये देखिए, मैंने इसमें 1 सीटी लगाकर इसे हमने लो फ्लेम पे 5 मिनट तक पका लिया था। अब मैंने गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो रखा है, और इसे मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर दूंगी, और उसके बाद मैं इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स को ऐड करूंगी। देखिए, यहाँ पर मटन हमारा हाफ़ टेंडर हो गया है। अब मैं यहाँ पर बाकी के इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर दूँगी। इसमें अब मैं डालूँगी ये जो मैंने योगर्ट के साथ बादाम को पीस के रखा था, उसे मैं ऐड कर दूँगी, और इसे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी। अब मैंने यहाँ पर इसी स्टेज पर मैंने इसे प्याज को पीस लिया है, और फिर मैं डायरेक्ट इसमें डाल दूँगी। इससे हमारे कोरमे का कलर चेंज नहीं होगा। अगर आप पहले से प्याज को पीस के रख लेंगे तो कोरमा हमारा एकदम काला हो जाएगा। अब इसे मैं बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर दूंगी और इसमें बिना पानी डाले हुए इसे अब हम
फिर से ढक्कन लगाकर इसे हम पूरा प्रॉपरली कुक कर लेंगे। यहाँ पर फ्लेम को मैंने हाई रखा है और एक विसल आने के बाद मैं फ्लेम को मीडियम टू लो करके 10 से 15 मिनट के लिए कुक कर लूँगी। 15 मिनट हो गए हैं, ये देखिए हमारा कोरमा लगभग एकदम रेडी हो गया है। अब मैं यहाँ पर गैस को ऑन कर लूँगी और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे रख के इसमें बाकी के जो लास्ट इंग्रेडिएंट्स है उसको मैं डाल दूँगी। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ये गरम मसाला पाउडर और फिर जाएंगे इसमें ये बादाम और फिर जाएगा इसमें ये एसेंस। 2 से 3 ड्रॉप डालना है और फिर हमने इसे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है ताकि जो बाद में मैंने जो मसाले डाले हैं वो अच्छी तरीके से कोरमे में मिक्स हो जाएं। अब इस पर हम ऐसे ही सिर्फ खुला हुआ ढक्कन इस पर अब हम बंद कर देंगे और इसे 2 से 3 मिनट ऐसे कवर करके हमें लो फ्लेम पे कुक कर लेंगे। ये देखिए गैस के फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। हमारा डिलीशियस कोरमा बनके रेडी हो गया है बहुत ही इजी वे में। अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। ये देखिए फटाफट कोरमा मेरा बनके रेडी हो गया है। अगर आपको हमारी ये कोरमे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल कुक विद फैज़िया को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि उससे हमारी आने वाली इस वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।